हेलो गाइस, मैं हूं हनुमान और आप देख रहे हैं मिसाइल 2.0। आज हम बनाने वाले एक अनोखी चीज जो हम पहले बचपन में बनाते थे। आज हम प्रैक्टिकली उसे बनाकर देखने वाले हैं। लगभग 400 मीटर लंबे धागे के साथ में क्या वाकई इस टेलीफोन में आवाज आएगी? तो गाइस, तैयार है हमारा ये सेटअप जो हमने बनाया है एक बॉक्स से, और इसमें हमने लगा दिया है, ये देख सकते हो आप, धागा। और हम इसके बाद अब देखेंगे इसमें बोलकर क्या दूसरी साइड दूसरे बॉक्स के पास में ये डमी टेलीफोन में आवाज आती है या नहीं आती है। इसकी टेस्टिंग करेंगे गाइस, टेस्टिंग करके देखते हैं हम क्या आवाज आती है कि नहीं आती है इसकी। ठीक है, पहले आसिफ बोलना। हेलो हेलो, थोड़ा सही से बोल, ऐसा बोलना है इसमें। हेलो, आवाज आ रही है? दोबारा बोल। हेलो, आप आवाज आ रही है? मैं बोलता हूँ, देखना। हेलो, आवाज आ रही है क्या आसिफ? बिल्कुल भाई, बढ़िया आवाज आ रही है। स्ट्रॉन्ग आवाज आ रही है खूब। आप कौन? समझ आ रही है ना? मस्त तरीके से आ रही है, बढ़िया आवाज। झक्कास, कोई दिक्कत नहीं है? कोई दिक्कत नहीं है। Desvíes la mirada, quédate cerca de mí. तो गाइस, आप देख सकते हो हमने कर लिया है रिकॉर्डर चालू, और हम इसको प्रूव करेंगे कि वास्तव में इसमें आवाज आ रही है या आवाज नहीं आ रही है। इस आवाज की टेस्टिंग के लिए हम करेंगे रिकॉर्डर को चालू और देखेंगे कि इसमें वास्तविकता में आवाज आती है या नहीं आती। इसके लिए आप देख सकते हो मेरे पास है एक फोन, और इसमें मैंने रिकॉर्डर ओपन कर लिया है। और रिकॉर्डर चालू करने के लिए आप देख सकते हो कि पहले जब मैं रिकॉर्डर चालू करता हूं तो आप देखो राधे भाई, थोड़ा क्लोजनेस का। तो आपने देखा जब तक कोई आवाज नहीं थी तो आपने देखा जो ग्राफ है वो बिल्कुल 0 पे चल रहा था। लेकिन जैसे ही कोई वॉइस अगर इसमें आती है तो उसके बाद जो रिकॉर्डर का जो ग्राफ है वो ऊपर उठने लग जाता है, यानी कि जो साउंड है वो तरंग के रूप में ऊपर नीचे ग्राफ के माध्यम से दिखता है। तो आप देख सकते हो, जैसे मैं बोल के इसमें बताता हूं तो किस प्रकार से ऊपर नीचे होता है। राधे भाई थोड़ा क्लोज। ये देखिए गाइस, मैं बोल के आपको दिखा रहा हूं और आप देख सकते हो कि ये ग्राफ ऊपर नीचे जा रहा है। अगर इसमें आवाज आएगी तो इस प्रकार से इसमें ग्राफ ऊपर या नीचे थोड़ा बहुत होगा, और अगर इसमें आवाज नहीं होगी तो इस ग्राफ का ऊपर नीचे होने का कोई भी चांस नहीं है। आप देख सकते हो हम इस वीडियो को इस जगह पर शूट कर रहे हैं जहां पर बिल्कुल भी अदर वॉइस नॉइज नहीं है। आप देख सकते हो एक बार। हाँ, मेरे पास आवाज आ रही है। तो गाइस, इस रिकॉर्डर को इसके पास लेके देखते हैं। आसिफ बोलना, तू कंटिन्यू बोलना है ना? हेलो भाई, बढ़िया आवाज आ रही है। कैसी आ रही है मुझे बताओ जरा। ब्रो आवाज आ रही है ब्रो। हेलो ब्रो, आवाज आ रही है कि नहीं आ पा रही भाई? भाई आवाज आ रही है मस्त, थोड़ा और बोल के दिखा। हाँ ब्रो, आवाज आ रही है कि नहीं आ रही ब्रो? कैसा लग रहा है आपको ब्रो? मैं कहा कैसा लग रहा है भाई? अच्छा लग रहा है? जो बनाया है वो कुछ कर सकता है भविष्य में? तो गाइस, थोड़ा हम इसमें फेरबदल कर रहे हैं। इसमें हमने जो है बीच बीच में जॉइंट के लिए जो गांठ है वो ज्यादा लगा दी है। हम इसे थोड़ा सेटअप को छोटा करने की कोशिश करेंगे ताकि आवाज और तेज आ पाए। आवाज बिल्कुल आ रही है लेकिन थोड़ी धीमी आ रही है। तो हम क्या करेंगे, सेटअप को हल्का सा छोटा करेंगे जिससे कि जो गांठें है वो कम हो जाएगी, और वाइब्रेट जो है ये काफी अच्छी तरह होगा, जिससे आवाज और क्लियर सुनाई देगी इसमें। हाँ ब्रो, आवाज आ रही है कि नहीं आ रही भाई? तो दोस्तों, मेरा नाम है गुल्लू टैक्सी ड्राइवर वाला, और मैं कहना चाहूंगा कि आप ऐसी एक्सपेरिमेंट वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो जरूर। आ रही है नहीं आ रही? भाई साहब, अब आवाज आ रही है मस्त तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं क्या कहूंगा, और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कर दो, और भी ज्यादा है प्यारा आपको हमारा चैनल तो जरूर कमेंट कर दो वीडियो और शेयर भी कर दो अपने दोस्तों। काफी परफेक्ट तरीके से आवाज आ रही है और हम काफी मजे कर रहे हैं इसके साथ में, इधर से उधर बातचीत करके। तो गाइस, इसके पीछे का साइंस मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जो इसमें आवाज आती है वो अपन जानते हैं कि इसमें हमने 2 सोर्स ले रखे हैं, जो इधर एक डिब्बा और एक डिब्बा इधर है। हमने दोनों से जो कार्डबोर्ड जो डिब्बा है इससे इसे बनाया हमारा। आप देख सकते हो कि ये है धागा। तो जैसे ही
एक व्यक्ति इधर से बोलता है तो दूसरे व्यक्ति के पास जो है इस धागे के माध्यम से वाइब्रेशन के माध्यम से ये आवाज जाती है। आप बेसिकली जानते हो कि जो ध्वनि होती है वो वाइब्रेट के माध्यम से गमन करती है। तो हमारा जो धागा है वो माध्यम या मीडियम का कार्य करता है। ये इजी सा साइंस इसके पीछे है और ये हमको बहुत मजा आया। आपको इस वीडियो में ये प्रोजेक्ट देखकर कैसा लगा और कितना मजा आया? तो गाइस वीडियो कैसी लगी हमारी, और वीडियो यदि आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना यार, और आपके दोस्तों के पास शेयर कर देना। और यदि हमारा चैनल आपको पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? इसी प्रकार की मजेदार एक्सपेरिमेंट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में साइल 2.0 कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।